Hey friends, welcome back to my mini vlog. So today I are making cornflour viral slime. सबसे पहले हम लोग 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर के ऐड कर लेने हैं। इसके बाद आप लोग वाटर ऐड कर सकते हैं, बट मैंने कल बनाया था जो मुझसे सही नहीं बना। मैंने वो लिक्विड ऐड कर दिया था जो मेरा बिल्कुल सही बन गया। और उसके बाद हम लोग ने इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है कि उसके साथ हो जाए, लिक्विड के साथ ऐड हो जाए, ऐसे कि अच्छा सा बन जाएगा हम लोगों का। और अब आप लोग इसकी देख सकते हैं, इसे सही से हम लोग कर भी रहे हैं तो ये ख़राब नहीं हुआ। तो आप लोग भी घर में ट्राई करेगा, ये बहुत मज़े की गेम है। बच्चे क्या, ये तो भरे भी खेल सकते हैं। तो अब ये देख सकते हैं हैंड में बिल्कुल आके मेल्ट होने लग जाती है। सो आज के इतना कहता है, बाय बाय, प्लीज़ सब्सक्राइब।